नमस्कार दोस्तों एलईडी बल्ब में आपका दो पार्ट होता है। जो भी आपका एलईडी बल्ब इस तरह से चौकोर एमसीपीसीबी लगा होता है उसमें दो पार्ट होते हैं। एक होता है आपका एमसीपीसीबी, एक होता है यहाँ पर ड्राइवर सर्किट। तो जब भी आपका ड्राइवर सर्किट अच्छा और सही होता है तो बाहर से आप एमसीपीसीबी चेंज कर लेते हैं और चेंज करने के बाद आपका एलईडी बल्ब जो है वो फिर से ओके हो जाता है। लेकिन अगर ये ड्राइवर सर्किट में प्रॉब्लम है तो आप एमसीपीसीबी बदलते रहिए, कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। तो कुछ इसी तरह का फॉल्ट हमारे इस एलईडी बल्ब में था, तो हमने सोचा क्यों ना खोल के इसको आपको भी दिखाया जाए और बताया जाए कि किस तरह से इस फॉल्ट का सलूशन आप कर सकते हैं। कि अगर आपका भी एलईडी बल्ब ये बदलते बदलते परेशान है, नहीं चल रहा है, तो कैसे इसको रिपेयर करेंगे जिससे आपका ये एलईडी बल्ब फिर से मतलब चलने लगे और वो भी बिल्कुल कम खर्चे में। ठीक है, तो यहाँ देखिए सबसे पहला चूंकि हमने भाई चेक कर लिया ये डेड है पूरी तरह से। ठीक है, तो डेड है तो हमने खोला इसको। तो खोलने के बाद यहाँ पे पता चला, देखिए यहाँ कई पार्ट ऐसे हैं जो बिल्कुल काला पड़ गए हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं ये कैपेसिटर के ऊपर काला पड़ा हुआ, ये आपका एमओबी फटा हुआ है। ठीक है, यहाँ रजिस्टेंस के बगल में यहाँ काला बिल्कुल हुआ है। तो इस तरह से यहाँ पे मतलब फॉल्ट आपको देखने को मिल जा रहा है। लेकिन यहाँ पे कोई भी एक पार्ट अगर धुआं देता है तो अगल बगल के पार्ट भी वहाँ पे काले हो जाते हैं, उनके ऊपर भी धुआं लगता है। तो ऐसा नहीं कि जितने काले हैं सबको आपको बदलना है, ये नहीं। आपको एक एक पार्ट को चेक करना है और चेक करके जो ख़राब हो उसको आपको बदलना है। ठीक है, तो मैंने बता दिया यहाँ बिल्कुल डेड है। तो आपको चेक कैसे करना वो हम आपको बताना चाहते हैं, जिससे आप भी अपना एलईडी बल्ब को एक एक पॉइंट को चेक करके और आप बड़े आराम से रिपेयर कर पाएँ। ठीक है, तो यहाँ देखिए सबसे पहले यहाँ जब भी आपका डेड है यहाँ कोई वोल्टेज आपको नहीं मिला। जब मल्टीमीटर चेक करेंगे तो यहाँ कोई वोल्टेज नहीं मिलेगा, तो इसका मतलब हुआ आपका ये सर्किट डेड है। तो डेड में आपको सबसे पहले यहाँ चेक करना है। देखिए ये जो रजिस्टर लगा होता है बिल्कुल फ्यूज का काम करता है, ये सीरीज में लगा होता है। ठीक है, तो सबसे पहले इस फ्यूज को आपको चेक करना है। तो यहाँ देखिए फ्यूज को चेक करने का जो तरीका है, मल्टीमीटर को आपको बीप मोड में, बजर मोड में रख लेना है और इसके दोनों पॉइंट पे आपको लगाना है। अगर यहाँ पे आपको कोई रीडिंग देता है, बीप का साउंड सुनाई देता है, तो समझ जाइए आपका रेजिस्टेंस सही होगा। ठीक है, लेकिन यहाँ कोई रीडिंग, कोई बीप नहीं है, इसका मतलब ये रजिस्टर आपका बिल्कुल ख़राब है, ओपन हो चुका है। ठीक है, तो इसको हम यहाँ से सबसे पहले निकाल देते हैं। एक एक सामान जो भी हमारा ख़राब मिलेगा उसको हमको निकालते चले जाना है। ठीक है, यहाँ देखिए ये रजिस्टर आपका बिल्कुल ख़राब है, ये हमने निकाल दिया। अब भाई रजिस्टर निकाल दिया, इसके बाद और पार्ट हमको चेक कर लेना है। जैसे कि यहाँ एमओबी फटा पड़ा है, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आपको यहाँ क्रैक नज़र आएगा, ये बिल्कुल फटा है और बिल्कुल देखिए यहाँ पे। ठीक है, यहाँ देखिए फटा हुआ है, तो इसको भी आपको निकाल लेना है। देखिए एमओबी को हमने निकाल दिया, ये बिल्कुल यहाँ से फट चुका है। ठीक है, तो ये तो ख़राब वैसे कंफर्म दिख रहा है, लेकिन इसको चेक करने के लिए आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ इसके दोनों पॉइंट पे जब आप इस तरह से मल्टीमीटर का प्राड लगाएंगे बजर मोड में डाल के, तो यहाँ कोई भी बीप, कोई भी रीडिंग नहीं आना चाहिए। अगर रीडिंग आता है, बीप का साउंड सुनाई देता है, तो ये एमओबी आपका ख़राब है। ठीक है, तो दो चीज़ हमने ख़राब निकाला। अब इसके बाद हमको चेक करना है यहाँ पे डेड पोजीशन में अपना ब्रिज रेक्टिफायर, यानी यहाँ पे एसएमडी जो डायोड है इसको चेक करना है। ठीक है, तो इसको चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर लेना है और मल्टीमीटर बजर मोड में ही रख के और यहाँ पे इसके प्राइमरी के दोनों पॉइंट पे आपको लगाना है। जहाँ आपका एसी आता है यहाँ देखिए इस तरह से लगाना है। तो यहाँ कोई रीडिंग नहीं आया, कोई रीडिंग आना भी नहीं चाहिए। तो फिर मल्टीमीटर का प्राड आपको पलट लेना है, यानी लाल वाला काले पे, काले वाला लाल पे। ठीक है, फिर यहाँ रखेंगे तो यहाँ देखेंगे, देखिए इस तरह से यहाँ पे कोई रीडिंग नहीं आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे कोई रीडिंग नहीं आ रहा है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे आप एमओबी लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते। अगर आपके पास एमओबी है तो लगाइए, नहीं है तो बिना एमओबी को भी आपकी इस एलईडी को चालू कर सकते हैं। देखिए अब हम यहाँ पे एक रजिस्टर लिए हैं और इसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ देखिए रजिस्टर हमारा बिल्कुल ओके है।
48 दिखा रहा है, यानी ये बिल्कुल हमारा रजिस्टर सही है। तो रजिस्टर वाली जगह पे हम इसको यहाँ पे लगा देंगे, जहाँ हमारा पुराना वाला लगा था जो ख़राब हमने निकाला है उस पोजीशन में आपको लगा देना है। और यहाँ लगाते वक्त आपको ये नहीं देखना है कि उल्टा है कि या सीधा है, क्योंकि ये जो रजिस्टर होता है इसमें कोई निगेटिव पॉजिटिव नहीं होता है, आप उल्टा सीधा किसी भी तरह से इसको लगा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ हमने लगा दिया और लगा के इसको हम यहाँ पे सोल्ड कर देते हैं। सोल्ड कर देने के बाद अब हमको क्या करना है, इस पे हम सप्लाई देंगे अभी बिना एमओबी लगाए हुए। ठीक है, तो सप्लाई देने के लिए यहाँ पे हमको दोनों पॉइंट पे या तो यहाँ हम जोड़ लें या यहाँ जोड़ लें। ठीक है, क्योंकि तार तो हमारा वही है, तो हम यहाँ पे जोड़ेंगे तो आसानी से जुड़ जाएगा। जुड़ गया। अब हमको जो सप्लाई देना है वो सीरीज में देना है, आपको डायरेक्ट नहीं देना है, नहीं तो डायरेक्ट जब सप्लाई लगाएंगे तो हो सकता है कुछ अगर शॉर्टिंग होगा तो आपका पूरा सर्किट बेकार हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए हमने सप्लाई लगाया और सप्लाई लगाने के बाद अभी यहाँ पे देख सकते हैं जो लैंप है हमारा वो यहाँ पे जल रहा है। ठीक है, लैंप जल रहा है और एलईडी भी हमारा देखिए हल्का हल्का यहाँ पे ग्लो हो रहा है। तो भाई यहाँ निकाल लेंगे और निकालने के बाद यहाँ देखेंगे क्या चीज़ यहाँ पे हीट हो रहा है। तो यहाँ देखिए जो हमने रजिस्टर लगाया वो रजिस्टर गर्म हो रहा है। ठीक है, और बाकी यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे जो एसएमडी डायोड है यानी हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है ये हमारा हीट हो रहा है। ठीक, ये रजिस्टर हीट हो रहा है, तो रजिस्टर तो लोड पड़ने के कारण हीट हो रहा है, लेकिन ये हमारा एसएमडी डायोड हीट हो रहा है, इसका मतलब एसएमडी डायोड हमारा शॉर्ट है। तो यहाँ हमने मल्टीमीटर से इसको चेक किया तो भाई मल्टीमीटर से तो शॉर्टिंग नहीं बता रहा है, एक बार और कंफर्म करेंगे मल्टीमीटर से। तो यहाँ देखिए इसके दोनों पॉइंट पे हम लगा रहे हैं तो यहाँ कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है। प्राट पलट के लगाएं, आप देखिए यहाँ पे प्राट पलट के लगाने के बाद यहाँ पे अब जाके रीडिंग यहाँ पे देखने को मिला है हल्का सा, लेकिन फिर रीडिंग यहाँ पे छोड़ दे, यानी यहाँ रीडिंग प्रॉपर नहीं आ रहा है। दोनों साइड में लगाने के बाद कोई भी रीडिंग कोई भी बीप नहीं आना चाहिए इस पे। ठीक है, और दूसरे साइड में यहाँ चेक कर लेंगे तो यहाँ देखिए एक साइड से रीडिंग दे रहा है और दूसरे साइड से चेक करेंगे मल्टीमीटर का प्राट पलट के, तो यहाँ कोई रीडिंग नहीं दे रहा, यानी इधर का सही है लेकिन प्रॉब्लम हमारा प्राइमरी में है। तो ये एसएमडी डायोड बदलना आपको देखिए बहुत आसानी से मिल जाएगा, वायर और निकाल लेना है, वायर लगा के काम नहीं करना है। देखिए यहाँ आयरन रखिए अच्छे से और अच्छे से हीट करेंगे, उसके बाद एसएमडी डायोड आपका निकल जाएगा। थोड़ा सा दिक्कत होता है क्योंकि ये नीचे से चिपकाया हुआ रहता है। ठीक है, जब पूरा हीट होगा यहाँ पे देखिए इस तरह से, तो यहाँ बड़े आराम से निकाल सकते हैं। ये निकल गया। ठीक है, अब निकाल देने के बाद फिर हमको दूसरा लगाना है, तो ये मिलेगा कहाँ से, तो भाई ये आपका जो डीओबी होता है डीओबी में भी मिल सकता है और दूसरे एलईडी बल्ब से भी आप निकाल सकते हैं। इस तरह से सभी में वही डायोड लगा होता है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं वही डायोड। अब इस पे प्लस माइनस देखने वाली बात जो होती है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं इस साइड में प्लस और ये माइनस। ठीक है, तो ये हो गया डीसी और ये दोनों आपका एसी साइड में हो गया, यानी यहाँ पे 220 वोल्ट एसी आ रहा है उस साइड में ये वाला भाग रहेगा। ठीक है, तो इसको आपको सही से देख के और अच्छे तरीके से यहाँ पे लगा लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपना ब्रिज रेक्टिफायर यानी एसएमडी डायोड को यहाँ अच्छी तरीके से यहाँ पे देखिए इंस्टॉल कर दिया, यानी सोल्डिंग हमने कर दिया। ठीक है, सोल्डिंग कर देने के बाद अब एक बार हम देखेंगे क्या हमारा ये लैंप फिर से जल रहा है या नहीं जल रहा है। तो यहाँ देखिए हम लगाते हैं सप्लाई और यहाँ पे लैंप हमारा बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। अब आइए आउटपुट पे यहाँ पे हमारा एलईडी हल्का हल्का यहाँ पे ग्लो हो रहा है। तो यहाँ पे एक बार वोल्टेज चेक करेंगे पूरा वोल्टेज बन रहा है या नहीं बन रहा है, तो उसके लिए मल्टीमीटर रखेंगे डीसी 200 वोल्ट के रेंज में और यहाँ रखने के बाद इसके दोनों पॉइंट पे हम यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेंगे। यहाँ देखिए 83 वोल्ट लगभग बन रहा है, यानी लगभग प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है। तो अब हमको क्या करना है, जो हमारा यहाँ एमओबी हमने एक निकाला है उस एमओबी को लगा देना है, यानी दूसरा लगा देना है। तो हमारे पास एक सही एमओबी है। ठीक है, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे, ये इसको हमको यहाँ पे लगा देना है। इसमें कोई प्लस माइनस नहीं होता है, आपके पास अगर कोई दूसरा
एलईडी बल्ब का सर्किट होगा तो उस सर्किट से भी निकाल के आप यहाँ पे लगा सकते हैं। नया मार्केट में मिलता है, नया भी आप लाके लगा सकते हैं। तो यहाँ एमओबी में प्लस माइनस देखने की ज़रूरत है नहीं, आपको बस दोनों पॉइंट को एक एक उल्टा सीधा जैसे चाहे वैसे आप इसको लगा सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पे लगा दिया। अब वोल्टेज हमारा प्रॉपर आ रहा है लेकिन हमारा जल नहीं रहा, जिसका मतलब एमसीपीसीबी ख़राब है। तो एमसीपीसीबी को भी फट से हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं। तो अभी दोस्तों यहाँ हमने दूसरा एमसीपीसीबी इसकी जगह पे लगा दिया। चूँकि हमारे पास यहाँ प्रॉपर वोल्टेज मिल रहा था तो यहाँ पे एमसीपीसीबी हमारा, और देखने में भी ये ख़राब लग रहा था, ठीक है। तो हमने यहाँ दूसरा एमसीपीसीबी टाइट कर दिया। अब आइए इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं कि हमारा एलईडी बल्ब सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा एलईडी बल्ब बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। तो इस तरह से आपका कोई भी डेड एलईडी बल्ब हो तो आप उसको स्टेप बाय स्टेप चेक करके और फिर से उसको यूज में आप ले सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो भाई, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।